फ्रेंड्स, माई सेल्फ यश दुबे और आज मैं आपको कुछ मोस्ट एक्सट्रीम बर्ड्स के बारे में बताने जा रहा हूँ। फर्स्ट नंबर पर है मोस्ट बिगेस्ट बर्ड इन द वर्ल्ड। तो ये है ऑस्ट्रिच। ऑस्ट्रिच जो है इस दुनिया का सबसे बड़ा पक्षी यानी कि बिगेस्ट बर्ड है। इसकी ऊंचाई, इसकी हाइट कम से कम 2.7 मीटर्स तक है और इसके जो एग्स होते हैं वो 1400 ग्राम्स तक के हो सकते हैं। और उसके बाद आता है सेकेंड नंबर पर फास्टेस्ट रनिंग बर्ड। ये भी ऑस्ट्रिच है। इसकी स्पीड 70 किलोमीटर्स पर आवर तक जा सकती है। उसके बाद फास्टेस्ट बिगेस्ट एक्सटिंक्ट बर्ड यानी कि एक ऐसा विलुप्त पर दुनिया का सबसे बड़ा विलुप्त पक्षी जो कि विलुप्त हो चुका है वो है डॉर्मिनोस टेटोनी, जो कि 3 मीटर तक उसकी हाइट थी और उसका वजन 450 किलो यानी कि 450 किलोग्राम था। उसके बाद एक ऑडेस्ट फ्लायर इन द वर्ल्ड, लाइक इसका मतलब है एक वर्ल्ड्स ओनली बर्ड that fly upwards and backwards and forwards and backwards, and this is hummingbird. This is the only bird that flies forwards and backwards, and for this and the most smallest bird is also a hummingbird that measures up to 2 or 5 inches, like, and then his eggs are smaller than a person's smallest fingernail, smaller than, and then the fastest flyer यानी कि सबसे तेज उड़ने वाला पक्षी जो कि है पेरेग्रिन फैल्कन, जिसकी स्पीड 190 किलोमीटर पर आवर तक जा सकती है। ये दुनिया का सबसे तेज क्रिएचर है। एंड देन कभी कभी जब बहुत ज़्यादा स्पीड हो तो इसकी स्पीड 270 तक भी जा सकती है यानी कि 270 किलोमीटर पर आवर। जब इसको नीचे आना हो और किसी बर्ड का शिकार करना हो तो ये 270 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से आ सकती है। उसके बाद है फास्टेस्ट स्विमर बर्ड यानी कि स्विमर्स में हमेशा हम अगर स्विमर बर्ड्स की बात की जाए तो बहुत लोगों के मुंह में पेंगुइन का नाम आता है। बात सही है कि फास्टेस्ट स्विमर पेंगुइन है, लेकिन पेंगुइन की भी अलग अलग प्रजाति होती है, एम्परर पेंगुइन, जेंटू पेंगुइन और पता नहीं कौन कौन से पेंगुइन्स। तो फास्टेस्ट स्विमर बर्ड इज जेंटू पेंगुइन whose स्विमिंग स्पीड इज 40 किलोमीटर्स पर आवर, जो कि बहुत तेज है स्विमिंग के मामले में। उसके बाद हाईएस्ट फ्लायर बर्ड जो कि है रुपेल्स ग्रिफन वल्चर। ये हाईएस्ट फ्लायर बर्ड है जो कि 1973 में इसका एक रिकॉर्ड बना था कि ये 11,249 के आसपास या 78 के आसपास मीटर्स में ये ऊपर गई थी, इतनी ऊंचाई पे। उसके बाद लॉन्गेस्ट माइग्रेटेड बर्ड जो कि सबसे ज़्यादा माइग्रेशन करती है यानी कि मौसम चेंज होने पे दूसरी जगह जाना, उसको कहते हैं माइग्रेशन। तो ऐसी बर्ड करती है आर्कटिक टर्न, जो कि सबसे लॉन्गेस्ट माइग्रेशन करती है, जो कि 32,000 से लेकर 40,000 तक किलोमीटर्स की माइग्रेशन ही करती है या उसके बीच में। और एक्चुअल डिस्टेंस अगर मैं प्लेस की बात बताऊँ तो ये आर्कटिक से लेकर एंटार्क्टिक जाती है और उसके बाद फिर आर्कटिक आती है। इतनी लंबी माइग्रेशन ये हर साल करती है, जो कि 32,000 से लेकर 40,000 तक होता है किलोमीटर्स का रास्ता है। उसके बाद पॉइजनस बर्ड, मोस्ट पॉइजनस बर्ड। दोस्तों देखिए, इस दुनिया में ओनली 2 मोस्ट पॉइजनस बर्ड्स हैं, ओनली 2 पॉइजनस बर्ड्स हैं। मैं उन्हीं के नाम आपको बता देता हूँ। एक है इफ्रिटिया और दूसरी का मैं नाम ज़्यादा नहीं जानता, लेकिन इतना पता है मुझे कि वो पेपुआ एक नाम की जगह है, वो वहाँ पाई जाती है, और जो इफ्रिटिया है वो न्यू गिनिया में पाई जाती है। उसके बाद हैवीएस्ट फ्लायर यानी कि सबसे भारी पक्षी जो कि उड़ सकती है वो है ग्रेट बस्टर्ड, जिसका वजन कम से कम 20.9 kg तक हो सकता है और जो कि बहुत भारी वजन है, और इस कारण भी फिर भी वो उड़ सकती है। और उसके बाद मोस्ट लॉन्गेस्ट बीक, विच बर्ड हैज मोस्ट लॉन्गेस्ट बीक,
इसका आंसर है अमेरिकन पेलिकन्स, जिसकी बीक 47 सेंटीमीटर तक जा सकती है। उसके बाद जो है फिर अब मेरा आखिरी बात है कि एक ऐसी पक्षी जिसकी बीक उसके शरीर से भी लंबी होती है, और ऐसी पक्षी है ब्रॉड बिल हुमिंगबर्ड। ये हुमिंगबर्ड की ही एक स्पीशीज है, और उसके बाद ये अमेरिका के इंडस माउंटेन्स में पाई जाती है। तो थैंक यू दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर और कमेंट करें, और बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा।